एवरीवन, हेल्दी थाली में आज मैं आपके लिए लाई हूँ नेचुरल चीज़ों से बना हुआ एक इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक जो हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग बनाता है और हमें कई तरह के बैक्टीरिया, वायरस और अन्य रोगों से लड़ने में शक्ति देता है। और कोविड महामारी के इस दौर में तो ये और भी ज़रूरी हो गया है कि हम अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रांग रखें। इसे बनाना भी बहुत आसान है, तो आइए देखते हैं कि हम इसे घर में किस तरह बना सकते हैं। ये कच्ची हल्दी है, ये आधा नींबू का टुकड़ा है, ये छोटा सा अदरक का टुकड़ा लिया है, ये गिलोय है और गिलोय के पत्ते कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं। और यहाँ हमने गिलोय का स्टेम लिया है। ये तुलसी के पत्ते हैं, गुड़ है, बड़ी इलायची, दालचीनी, काली मिर्च और लौंग। अब हम एक छोटी सी ओखली में लौंग, काली मिर्च, गिलोय का एक टुकड़ा, कच्ची हल्दी को छील के काट के और अदरक को भी हमने इसी तरह से छील के काट के तैयार कर लिया है। ये 4 से 5 तुलसी के पत्ते हैं, दालचीनी का टुकड़ा है और ये बड़ी इलायची है। इसे हम दरदरा कूट लेंगे। अब इस कुटे हुए मिक्सचर को हम गर्म पानी में डाल देंगे और साथ ही साथ जो हमने गुड़ लिया था उसको भी इसी समय हम ऐड करेंगे और सारी चीज़ों को 5 से 7 मिनट तक अच्छे से उबाल लेंगे। अब हम इसे एक साफ़ ग्लास में छान लेंगे और ये हमारा एक इम्यूनिटी ड्रिंक तैयार है। इसमें जो हमने कच्ची हल्दी, अदरक और गिलोय का यूज़ किया है, ये तीनों ही बहुत अच्छे एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट होते हैं और एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं, जो कि हमारे शरीर में एंटी इन्फ्लेमेशन का काम करते हैं। और हल्दी में पाया जाने वाला जो करक्यूमिन होता है वह पैथोजेंस को और बैक्टीरिया से फाइट करता है और डैमेज को रिपेयर करता है। लेकिन इस करक्यूमिन के बॉडी में सही से एब्जॉर्प्शन के लिए काली मिर्च का यूज़ बहुत ज़रूरी होता है। काली मिर्च में उपस्थित जो पेपरिन होता है वो करक्यूमिन के एब्जॉर्प्शन को 2000% तक बढ़ा देता है। इसलिए हमेशा हल्दी के साथ काली मिर्च का यूज़ करना बहुत ज़रूरी है।